मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा के परासिया, जहां भ्रष्ट सिस्टम के चलते 16 मासूमों की जिंदगी छीन गई। वैसे परिजन हॉस्पिटल आए थे अपने नौनिहालों का इलाज कराने, लेकिन उन्हें क्या पता था यहां से वो अब कभी ना भरने वाला दर्द लेकर वापस लौटेंगे। मासूमों की मौत के बाद कुंभकर्णी नींद सोने वाला सिस्टम अब जागा हुआ है। मामले में कफ कंपनी को बैन करने के साथ ही एक डॉक्टर को भी गिरफ्तार कर लिया गया है और एक मेडिकल स्टोर का भी लाइसेंस रद्द कर दिया गया है। सरकार की ओर से बच्चों के परिजनों को मुआवजा भी घोषित कर दिया गया है। इस बीच सूबे के सीएम मोहन यादव मृत बच्चों के परिजनों से मिलने परासिया पहुंचे, संवेदनाएं जताई और भरोसा दिलाया कि दोषियों को बख्शा नहीं जाएगा। जहां सीएम मोहन ने साफ किया कि कोई भी दोषी बख्शा नहीं जाएगा, तो परासिया पहुंचे पीसीसी चीफ जीतू पटवारी ने पीड़ित परिजनों से मुलाकात की और सरकार पर लापरवाही के आरोप मढ़े। सुनिए इस पूरे मामले पर सीएम मोहन यादव ने क्या कुछ कहा। आज मैं यहाँ छिंदवाड़ा परासिया बीते दिनों जो घटना हुई है, बच्चों को कफ सिरप की दवाई का वितरण में जो लापरवाही हुई या कंपनी के द्वारा बेच खराब हुई। 19 सैंपल लिए थे, इसमें 3 सैंपल फेल हुए। एक तमिलनाडु की कंपनी का जहां अमानक प्रकार की दवाई थी, जिसके कारण से बच्चों की किडनी और लीवर उस पर असर आया और अंततः 15 से ज्यादा बच्चों की डेथ हुई अलग अलग प्रकार के। जिस डॉक्टर के यहाँ से दवाई खरीदी गई थी उसी के यहाँ वो बच्चों के डॉक्टर भी है और कंपनी के स्टॉकिस्ट भी वही थे, मेडिकल स्टोर भी उन्हीं का नाम का, उनकी पत्नी के नाम का। इसलिए प्रशासन ने कठोर कार्रवाई की है। दुख की इस घड़ी में मैं स्वयं भी आज शोक व्यक्त करने भी आया और इससे जुड़े हुए जो पक्ष है, हमने अपनी सरकार के माध्यम से मेडिकल इंस्पेक्टर, ड्रग से जुड़े हुए ड्रग कंट्रोलर को हटाया है, डिप्टी ड्रग कंट्रोलर पे कार्रवाई करने के लिए बताया है। जो संबंधित पक्ष है जिनकी लापरवाही पाई जाएगी, हमारी सरकार संवेदनशील सरकार है, ऐसी किसी लापरवाही को बर्दाश्त नहीं करेगी। मैं आज इस अवसर पर इतना ही कहना चाहूंगा कि हमने सबने प्रबंधन किए कि आगे ऐसी घटना न हो। मैं इतना भी बताना चाहूंगा कि कांग्रेस के लोग थोड़े इस घटना को राजनीतिक नजरिए से देखना चाहते हैं। कांग्रेस के अध्यक्ष और कांग्रेस के लोगों से इतना कहना चाहूंगा कि कांग्रेस के शासनकाल में इस प्रकार की घटनाओं पे मुख्यमंत्री का आना तो छोड़ो, विधायक भी नहीं आते थे और लगातार लापरवाही बरतते हुए। लेकिन मैं अब उन पूरी बातों को भूलते हुए इतना ही कहूंगा कि ये हमारे बीच ऐसी घटनाओं को दोबारा कोई न करे, इसके प्रबंधन हम कर रहे हैं। कुल मिलाकर छिंदवाड़ा में 16 मासूमों की मौत के बाद पक्ष विपक्ष दोनों की ओर से पीड़ितों का रहनुमा बनने की कोशिश की जा रही है, लेकिन बड़ा सवाल ये है कि मासूमों की मौत के असल गुनहगार कौन है? क्या उस तक जांच की आंच पहुंचेगी? क्या छोटी मोटी कार्रवाइयों के बहाने ही सिस्टम की घोर लापरवाही को ढक दिया जाएगा? और सवाल ये भी है कि अगर तय समय रहते कठोर एक्शन होता तो क्या ये घटना हो पाती? आखिर ऐसा क्यों होता है कि सरकारी सिस्टम की नींद इन विभत्स घटनाओं के बाद ही खुलती है? क्या अब ये तय करने का समय नहीं है कि पूरे राज्य की स्वास्थ्य व्यवस्थाएं दुरुस्त की जाए ताकि फिर और कहीं मासूम भ्रष्ट सिस्टम की भेंट ना चढ़े?